साथियों, आचार्य उदयवीर शास्त्री जी के अनुसार और उनके अनुसार जब प्राचीन काल में बौद्ध धर्म और जैन धर्म तेज को अपना रहे थे, उस समय हमारे वैदिक सनातन धर्म के जो विद्वान जन थे वो वेदों और उपनिषदों का जो मर्म था उसको सही से जनमानस तक नहीं पहुंचा पाए और जीव हत्या आदि जैसे यज्ञों का गलत प्रचार करने से वैदिक कर्मकांडों और मीमांसा शास्त्रों की काफी आलोचना हुई, जिससे सनातन धर्म को भी काफी क्षति पहुंची। यहाँ तक कि आप देखिए तो 13वीं